हेलो दोस्त, आप लोग कैसे हो। आप लोग को एक वीडियो दिखा रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन वीडियो है। वीडियो को पूरा अच्छी तरीक़े से देखिए, सीखने को मिलेगा। ये जो पाइप बन रहा है ये होस है, ये हाइड्रोलिक पाइप। इसमें हाइड्रोलिक ऑयल प्रेशर होता है। इसको पंचिंग हो रहा है। ये 24 नंबर का है, सॉकेट लगता है। तो देखिए कितना अच्छे से बना रहा है, उसको ध्यान देने की ज़रूरत है। ये मशीन में लगता है, एक्सकेवेटर 140 में लगता है पाइप। ये बहुत सारे मशीनरी हाइड्रोलिक में लगता है। ये हमारा 2 मीटर 700 लंबाई है। सॉकेट लगता है 24 नंबर का। ये बन के तैयार हो गया। अब इसको बिल बनाएगा, पेमेंट करेंगे, फिर ले जाके मशीन को हम लोग रेडी करेंगे। पूरा वीडियो देखने